ट्रिब्यूट शो टू सिपाही सराज सिंह, जो कि उत्तर प्रदेश के शाहजहाँपुर जिले के बरीबरा गांव के रहने वाले थे। इन्होंने 20 साल की उम्र में 2015 को भारतीय सेना ज्वाइन की थी। उन्हें सिख रेजिमेंट की 11 सिख बटालियन में भर्ती किया गया था। बात है 11 अक्टूबर 2021 की, जब पुंछ जिले के सुरनकोट में आतंकियों से मुठभेड़ हो गई थी। इस मुठभेड़ में सिपाही सराज सिंह आतंकियों से लड़ते हुए 26 साल की उम्र में वीरगति को प्राप्त हो गए थे। उनके दोनों भाई भी फौज में हैं। सिपाही सराज सिंह अमर रहे। जय हिंद, जय भारत।